Be very good morning. So we were doing first chapter and I was telling you about the operation on rational and irrational numbers. Whenever we are operating rational number on irrational, that means one rational number and another irrational number, whether we are doing sum, minus, product or division. One rational number, another irrational number, we are adding them, we are subtracting them, we are multiplying them, and we are dividing them. The answer will always be irrational. Rational number or irrational number ke beech mein jab jung hoti hai, hamesha irrational jeetta hai. Theek hai? So, agar hum irrational or irrational ko kare, then rational or irrational कोई भी answer आ सकता है, depends upon the choice of the numbers. दोनों की probability है, प्रप्रीत कह रही है, ठीक कह रही, बिल्कुल दोनों के chances हैं. It depends upon the choice of the numbers we are taking. If I am taking minus root 2 and root 2 and I add them, I will get a rational number. If I take root 2 and root 3 and add them, then I will get an irrational number. So these are the operations of on rational numbers. I'm not going to explain them with examples. You have to remember this and verify accordingly with the examples. In exam, whatever type of question is here, you can do. If you are having this knowledge that what is the implication of the operation of arithmetic operation when rational and irrational are there, and what is the result of the operations when irrational and irrational are fighting with each other, right? Then we have done two definitions of rational numbers and irrational number. One is P by Q form, another is root M form, where M is not a perfect sphere. We will do the third definition on the basis of decimal expansion. On the basis of decimal expansion of rational numbers, let us do the third definition. Decimal expansion of rational number. Four chapters are going to be there in today's test. One is real numbers. We are revising coordinate. We have revised area related to circle. One chapter is left polynomials. Kal se hum second revision test ke chapters shuru karenge. Aur uske baad jab ye second revision test ke khatam ho jayenge, then jo first revision test ka reh gaya hai wo aur sare chapters ke assertion reasoning wale questions and MCQs ikatthe sample papers mein se karenge. Theek hai? पहले हम कॉन्सेप्ट सारे रिवाइज कर लें. डेसिमल एक्सपेंशन के बेस पे हम रियल नंबर्स को रैशनल एंड इरैशनल जैसे दो कैटेगरी में डिवाइड किया था, वैसे वी विल सी दैट रैशनल नंबर इज हैविंग अ सर्टेन फॉर्म ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन एंड इवन इरैशनल नंबर इज हैविंग सर्टेन फॉर्म ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन. When we divide one number with the other number, suppose I'm dividing 4 by 5, remainder will come out to be 0 and answer will be 0.8. Remainder 0 aa gaya, kuch bhi nahi bacha, aap 4 ko 5 se divide karoge, 0.8 answer aa jayega, that means remainder come out to be 0. Remainder 0 aa gaya. Is case mein, jab remainder 0 aa jata hai aur decimal expansion kahi ruk jati hai, isko hum bolte hain terminating. Terminating decimal expansion. Okay? And sometimes we are having expansion like this. Jisme remainder kabhi zero nahi aata and the same digit goes on repeating. And we put the repeated digit under the bar like this. 0.3 बार. ये रुकता नहीं है पर हम इसको रोक के रहेंगे. कैसे रोकेंगे? उसके ऊपर बार लगा के. ठीक है, हम इसको बता देते हैं कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड. हर चीज की अगर एक्सेस हो जाए ना तो वो बुरी होती है. ठीक है,
हर शौक होना चाहिए पर एक्सेस में बुरा है, ठीक है। जैसे कि कितनी बार कुछ बच्चों को बोला जाता है कि प्रॉपर स्कूल यूनिफॉर्म में आओ, पर उनको एक्सेस हो गई है उनके शौक की कि उन्होंने स्पोर्ट्स शूज डाल के आने हैं। एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज बैड, ठीक है ना। चलिए 0.3 बार, तो ये जो डेसिमल एक्सपेंशन है इसने टर्मिनेट कर लिया अपने आप, इस ये टर्मिनेटिंग नहीं है, टर्मिनेटिंग नहीं है, इट कीप्स ऑन गोइंग बट इट इज रिपीटिंग। सो व्हाट इज इट? नॉन टर्मिनेटिंग, रिपीटिंग। नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग। अब कुछ डेसिमल एक्सपेंशन ऐसी भी होती हैं जो रुकती भी नहीं है और उनका कोई वो पैटर्न भी नहीं फॉलो करती किनिशका से प्रॉपरली। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल लूं 0.1001 0001 4 टाइम्स 0 5 टाइम्स 01 एंड सो ऑन, दिस डेसिमल एक्सपेंशन नेवर स्टॉप इटसेल्फ, इट कीप्स ऑन गोइंग, इट इज नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिपीटिंग। When it is non-terminating, non-repeating, it is called irrational number. And when it is either terminating or non-terminating, repeating, then it is called a rational number. So this is the third definition we are doing of rational and irrational number on the basis of their decimal expansion. Decimal expansion ke base pe humne ye next definition rational number or irrational number ki kari. चलिए इससे पहले कि हम 22/7 इज ऑलवेज अ रैशनल नंबर, पाई इज इक्वल टू 22/7 इज पाई के जितनी नहीं आएगी, आप करके देख पाई जो है, आप नाइन्थ की बुक उठाना एक मिनट, नाइन्थ की बुक में बताया भी था मैंने आपको, साफ मेंशन किया हुआ कि व्हेन वी टेक पाई इज इक्वल टू 22/7 देन 22/7 इज एप्रोक्सीमेट वैल्यू ऑफ पाई, इट्स नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग बिकॉज इट इज अ रैशनल नंबर, ठीक है। समटाइम्स अ क्वेश्चन इज लाइक दिस इन द एग्जाम, पाई इज इरेशनल बट 22/7 इज इरेशनल, ऑप्शन आते हैं इट इज ट्रू, it is false, both are true, pi is irrational but 22/7 is rational, true false, both are true, both are false, it is true, pi is, suno, pi is irrational but 22/7 is rational, this is true, both are true, both are true, 22/7 is the approximate value, it's not the actual value, pi की value जो है आप देखो इस book में भी शायद लिखा होगा, ninth की book में साफ mention है कि pi जो है उसकी approximate value हुई 3.14 है। आप area related to circle वाले chapter में देखोगे ना वहां पे भी ये चीज mention है। वहां पे लिखा हुआ है कि पाई जो है दिस इज, आप देखो पेज नंबर 224 पे, 224 पे आर्य भट्टा ने क्या बताया कि पाई की वैल्यू नियरली 3.14616 के इक्वल है, नियरली, इट इज नॉट अप्रोक्स, इट इज नॉट एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ पाई, राइट। हाउएवर फॉर कैलकुलेशन वी टेक पाई टू बी 22/7 एंड 3.14, it doesn't mean that 22/7 and 3.14 are irrational, we are just taking for our convenience, aur ek convenience ke liye unhone pi ki value ko ek fix kar diya 3.14 or 22/7, otherwise it is not the exact value of pi, right। to hum isko aise hi bolenge ki iska matlab ye nahi hua ki 22/7 and 3.14 jo hai wo irrational hai, theek hai, yaad rakhni ye baat, ghum phira ke questions aise hi aa rahe hain paper mein। अब आइए जरा पेज नंबर 14 पे, और देखो जो हमने प्रूव करे थे दैट प्रूव दैट रूट फाइव इज इरेशनल, रूट थ्री इज इरेशनल,
वी डोंट नो कि वो कैसे इसका प्रूफ एमसीक्यूज में डाल देगा, क्योंकि प्रूफ अब जो है उनको एमसीक्यूज में डालना, आई डोंट नो कि कैसे इसको रूट थ्री को पी बाय क्यू फॉर्म में लिखा जा सकता, नहीं कुछ भी हो सकता है ना, डाल सकता है। बट ये जो 1.3 एक्सरसाइज है इसको हम इसी तरह से प्रिपेयर करेंगे एग्जाम में कि ये इरेशनल रैशनल सीधे ही पूछा जाएगा, जैसे कि आपका सेकंड क्वेश्चन है। एक प्रूफ हम कर भी लेंगे बट मैं बता देती हूँ एमसीक्यूज कैसे हम फॉर्म कर सकते हैं। 3 + 2√5 इज रैशनल, इरेशनल, नेचुरल नंबर, इंटीजर। इरेशनल बिकॉज दिस इज रैशनल, 2 इज रैशनल, रूट 5 इज इरेशनल। रैशनल और इरेशनल की टक्कर हुई, ये क्या बना? इरेशनल। एंड दिस इज 3 इज रैशनल, रैशनल प्लस इरेशनल इज अगेन इरेशनल। ऐसे ही क्वेश्चन आ सकते हैं कि आप इनमें से कौन सा इरेशनल है कौन सा रैशनल है। प्रूफ वाले क्वेश्चन तो इन द एंड इट्स बीन यू कैन से हाउ इट विल बी डेवलप्ड वी डोंट नो। ठीक है, केस स्टडी में किसी तरह से आ जाए, अदरवाइज तो इसके इम्प्लीकेशन ही ऐसे आएंगी कि कौन सा रैशनल है कौन सा इरेशनल एंड ऑल दैट। ठीक है, जैसे ये क्वेश्चन है इसका 1/√2, दिस इज रैशनल, 1 इज रैशनल एंड रूट 2 इज इरेशनल, सो 1/√2 इज इरेशनल नंबर। सिमिलरली 7√5, दिस इज रैशनल, दिस इज इरेशनल, रैशनल इंटू इरेशनल इज इरेशनल, 7√5 इज इरेशनल। ठीक है, ऐसे ही क्वेश्चन फॉर्म हो सकते हैं इनके ऑपरेशन से रिलेटेड। अब इनकी डेसिमल एक्सपेंशन से रिलेटेड देखें जरा 1.4 एक्सरसाइज। अच्छा, फिर हमने एक प्रॉपर्टी की थी कि रैशनल नंबर की, देखो इरेशनल नंबर की डेसिमल एक्सपेंशन एक ही तरह की होती है, नॉन टर्मिनेटिंग, नॉन रिपीटिंग। बट जो रैशनल नंबर की डेसिमल एक्सपेंशन है वो दो तरह की है, आइदर टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। तो कुछ ऐसा मेथड होना चाहिए जिसकी हेल्प से हमें बड़ी आसानी से पता चल जाए कि ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है। टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, सम मेथड शुड बी देयर विद द हेल्प ऑफ विच वी कैन इजिली टेल अबाउट वट काइंड ऑफ डेसिमल एक्सपेंशन इट इज। सो वी लर्न दैट मेथड इन 9th ऑल्सो, 10th में भी आपको बताया था कि अगर जो डिनोमिनेटर है इट इज एक्सप्रेस्ड एज पावर ऑफ ओनली 2, ओनली 5 और बोथ 2 and 5, then the decimal expansion is going to be terminating. If the denominator occurs as the power of 2 or the power of 4 or both the power of 2 and 5, then we say that decimal expansion it is kya? Terminating. And if in the denominator, the factors of denominator, it comes out to be except 2 or 5, 2 baitha hua hai, but saath mein 3 bhi aa gaya. 2 बैठा हुआ है साथ में 7 भी आ गया, 5 बैठा साथ में 7 भी आ गया, then it will be non-terminating but non-terminating but repeating, non-terminating and repeating. Yes, Bhumika, what do you want to ask, Bhumika? मैम, मैंने कहना था कि आपने जो एक्सरसाइज 1.2 में कॉम्पोजिट नंबर्स वाला क्वेश्चन करवाया था ना, वो एक बार फिर से बता दो। बता दे, पता नहीं। चलिए ये वाला कॉन्सेप्ट करवा के फिर बताते हैं। क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 1.4 में देखो, व्हाट ही सेज, विदाउट एक्चुअल परफॉर्मिंग डिवीजन स्टेट वेदर विच ऑफ द फॉलोइंग हैविंग टर्मिनेटिंग एंड हैविंग नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल। देखो उसने पूछा विच ऑफ द फॉलोइंग हैविंग टर्मिनेटिंग, विच ऑफ द फॉलोइंग हैविंग नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। इस बात से एक बात तो पता चल गई कि ये सारे के सारे कौन से नंबर्स हैं, इरेशनल, सारे के सारे रैशनल हैं, क्योंकि सिर्फ रैशनल नंबर्स ही हैं जिनकी डेसिमल एक्सपेंशन या तो टर्मिनेटिंग होगी या नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगी, तो दीज आर रैशनल नंबर्स। इतनी बात तो पता चल गई। अब बिना हमें डिवाइड किए ये बताना है कि ये रैशनल है कि इरेशनल, ऐसे ट्रिक्स हमें याद भी रखने पड़ेंगे टू सेव आवर टाइम। सो यू कैन सी फर्स्ट पार्ट 13/3/1/2/5, you just have to find the prime factors of you can say 300 3125.
5 raised to power 5. That means only 5 is appearing as prime factor of the denominator of this number, which by which we conclude that this number is having terminating decimal expansion. This number is having terminating decimal expansion. जैसे इसमें उसने आपको prime factors दे ही दिए, 129, 2 raised to power 2, 5 raised to power 5 and 7 raised to power 5. What you can see about this? This is non-terminating but repeating. Dilpreet, reason kya hai? Non-terminating repeating iske hone ka reason kya hai? 7 is the reason. 2 and 5 होंगे तो चलेगा, बट अगर 2 and 5 को छोड़ के कोई आ गया, then that will be non-terminating but repeating. ठीक है, rest of the questions you can do. अपने आप करोगे. Concepts I am telling you. पेज नंबर 11 पे देखो फिर कंपोजिट नंबर वाला क्वेश्चन, सेकंड पे करवा देती हूँ, सिक्स्थ का सेकंड पार्ट. इलेवन, वी हैव टू टेल दैट वेदर दिस नंबर इज कंपोजिट और नॉट. सबसे पहली बात, सॉल्व करने के दो मेथड हैं. सम ऑफ द स्टूडेंट्स दे सॉल्व इट फॉर ओनली कि इन सबको मल्टीप्लाई किया, फाइव में ऐड किया एंड ऑब्टेनिंग द आंसर. आप लोगों को कुछ ज्यादा हंसी आती है दोनों को? अच्छा लगता है रोज रिकॉर्डिंग में मैं नाम लूं वंशिका एंड विनीत? हाँ, अब विनीत आप हंस रहे. यू पीपल वर इंटरेक्टिंग विद ईच अदर एंड लाफिंग. बी ऑनेस्ट, मुझे पता बुलाते आप हो ही नहीं, बुलाते तो कभी भी नहीं हो, हंसने के लिए बुलाना जरूरी नहीं होता. हाँ अच्छा, प्लीज व्हाट इज दिस इन योर हैंड? दिस वाज व्हाट यू आर यूजिंग एंड देन यू पीपल लव. सो इसको या तो आप थॉरली सॉल्व करके प्राइम फैक्टराइज करो या फिर एक मेथड से कर लो. दिस एक्सप्रेशन इज कंटेनिंग टू टर्म्स, फर्स्ट टर्म सेकेंड टर्म. दोनों में से हमारा जो एक नंबर है वो कॉमन आ जाएगा, 5 आई एम टेकिंग एज कॉमन. इनसाइड इट इज 7, 6, 4, 3, 2, 1 एंड प्लस 1. सेकंड जो टर्म है उसका हो गया प्लस 1. सो दिस इज 5. Five into 1009 we are getting, and 1009 itself is a prime number. We can't factorize it further. Eleven ke table pe nahi, nahi jayega. So this is, you see that when I am solving this number, I am getting it as two factors, right? Two prime factors mein humne is number ko tod diya. So what it means? This number is composite. कुछ बच्चे फिर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, पूरा मल्टीप्लाई करके फिर प्राइम फैक्टराइज करते हैं, तो उस केस में भी आपके पास सेम ही आंसर आएगा, राइट? सो दिस इज अ कंपोजिट नंबर एज वी कैन एक्सप्रेस इट एज द प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स, राइट? सो इंस्टेड ऑफ स्टार्टिंग विद द नेक्स्ट चैप्टर, लेट अस डू सम एमसीक्यूज ऑफ दिस चैप्टर, बिकॉज मुझे लगता है कि नेक्स्ट चैप्टर फिर अगली उसके बाद ही हम करेंगे. If there is a number P
which is equal to a raised to 5b square. And there is a number q, which is a b raised to power 3. Then what will be LCM of these two and what will be HCF of these two? LCM in which these two, they are the prime numbers. Ye prime numbers hain. Aap ek cheez hi mere ko batao zara. LCM ka matlab kya aata hai? Bade se bada. That means to make LCM, we need the maximum power of each prime factor. This is a raised to power 5, b raised to power 3. Badi power aa gayi LCM mein and HCF mein smaller power. It will be a raised to power 1, b raised to power 2. And accordingly, you will solve it. HCF of 2 raised to power 3, 3 raised to power 2 into 5, 2 square 3 cube, 5 square, 2, 4, 3, 1, 5, 3 into 7. Hanji, Dilpreet will tell. Dilpreet, what will be the HCF of these three numbers? First number is this, second is this, third is this. What will be the HCF of these three numbers? 1 minute. Let him think. Prime factors DOA, with the help of which you have to write the HCF. What HCF you will write? Vanshika. बेटे कैसे पेपर देने हैं? कुछ नहीं आता. ये फर्स्ट नंबर की प्राइम फैक्टराइजेशन है, ये सेकंड की, ये थर्ड की. हमने मुझे इसका एचसीएफ चाहिए तीनों नंबर. शाबाश. थ्री एस टू पावर. हाँ ठीक है. सेवन तो नहीं आना. वेरी गुड. कुछ सुना है तो बताया भी है. हमने कुछ सुनना ही नहीं है. बैठ जाओ बेटा, आप भी बैठ जाओ. HCF means common prime factor. जो तीनों में बैठा है उसकी स्मॉलर पावर. सब कुछ डेफिनेशन पे बेस्ड आना है दिलप्रीत जी. सबका तीनों, ये तीन फर्स्ट नंबर था, ये सेकंड था, ये थर्ड था. सब कुछ डेफिनेशन पे बेस्ड. सेवन कैसे आ जाएगा? एचसीएफ तो कॉमन फैक्टर्स होते हैं. एचसीएफ स्मॉलर होता है. स्मॉलर के लिए कॉमन प्राइम, सारे प्राइम फैक्टर नहीं लेने, कॉमन लेंगे, छोटे से छोटा रखेंगे उसको. और एलसीएम बड़ा होता है. एलसीएम में सारे प्राइम फैक्टर्स इसीलिए लेते हैं क्योंकि इसकी बड़ी वैल्यू होती है. ठीक है, चलो नेक्स्ट. LCM and HCF of two numbers is 1260. And LCM is 960 more than HCF. Then product of the numbers. हाँ जी. LCM and HCF of two number is 1260. LCM is 960 more than the LCM. Find the product of the numbers. Solve करो. 1260 is HCF. Sorry, sum of LCM and HCF. This is sum of LCM and HCF. Sum of LCM and HCF is 1260. LCM is 960 more than HCF. Product. ₹150 कैसे भी? देखो जरा. LCM and HCF का सम है 1260. मान लो मैंने LCM x लिया और HCF 5.
This is LCM. This is HCl. LCM is 960 more than HCl. ये जो LCM है 960 more than HCl. ठीक है, इसकी वैल्यू इसमें पुट करो. 960 प्लस 5 प्लस 5 1260. सो 960 प्लस 2y 1260. 2y इज इक्वल टू 1260 माइनस 960. सो 2y इज इक्वल टू 300 150. y की वैल्यू 150 आ गई, यानी कि हमारा HCF आया 150. LCM will be, इसमें से 150 माइनस हो जाएगा 0, 1, 11, 10. यू कैलकुलेट, यू फाइंड आउट द LCM एंड HCF एंड अकॉर्डिंगली व्हाट विल बी फाइंड आउट प्रोडक्ट. ये LCM आ गया, ये HCF आ गया. एक तरह से लीनियर इक्वेशन का क्वेश्चन है कि LCM और HCF को ऐड करके ये आ रहा है, और जो LCM है वो HCF से 960 ज्यादा है, बस उसके अकॉर्डिंगली हमने एक इक्वेशन में इसको कन्वर्ट कर दिया एंड अकॉर्डिंगली द आंसर इज 4. टू अलार्म क्लॉक्स रिंग देयर अलार्म एट रेगुलर इंटरवल्स ऑफ 50 सेकेंड्स एंड 48 सेकेंड्स. दो अलार्म क्लॉक हैं, एक का अलार्म हर 50 सेकेंड के बाद बजता है, दूसरे का हर 48 सेकेंड के बाद बजता है. इफ दे फर्स्ट बीप टुगेदर एट 12 नून, दोपहर के 12 बजे दोनों इकट्ठे बजते हैं, एट व्हाट टाइम दे विल रिंग टुगेदर नेक्स्ट, किस टाइम पे वो दोबारा इकट्ठे रिंग करेंगे. मैंने आपको बताया था कि व्हेनेवर इट इज द लाइक ट्रैफिक सिग्नल लाइट्स दोबारा एक साथ में मिलना, एक साथ में किसी चीज का होना, टाइम से रिलेटेड, किससे रिलेटेड होते हैं क्वेश्चन, एलसीएम से. सो यू विल फाइंड एलसीएम, फाइंड एलसीएम ऑफ 50 एंड 48, 50 एंड 40 का एलसीएम. कितना आया एलसीएम, 50 एंड 48 का एलसीएम 240. गलत है, चेक करो 50 एंड 48 का एलसीएम. LCM is 1200 seconds. मान लो आपके पास ऑप्शन मिनट्स में है, आपके पास एमसीक्यू का ऑप्शन मिनट्स में है, तो आप 1200 सेकंड को मिनट्स में कन्वर्ट करोगे किसके साथ, डिवाइड करके 60 के साथ, तो कितने मिनट्स आए, 20 मिनट्स. तो एट व्हाट टाइम दे विल रिंग टुगेदर नेक्स्ट, 1220. 12:20 पे वो दोबारा इकट्ठे रिंग करेंगे. LCM of 5, 8, 12 and 20 will not be a multiple of 5, 3, 9 and 2. इनमें से किसका मल्टीपल नहीं होगा, इनका एलसीएम किसका मल्टीपल नहीं होगा, हाउ, बाकी क्या है, एट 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 के बारे में भी सोचो कुछ, छ
ठीक है, कुछ बच्चे इसको ऐसे भी करते हैं, फटाफट से पहले एलसीएम निकाल लेते हैं, है ना। एलसीएम निकाल के देख लो कि किस कौन सा नंबर ऐसा है जिसका कि एलसीएम मल्टीपल, बाकी सब प्राइम है, बाकी सारे प्राइम है, उसके साथ डिवाइड ही नहीं होगा। ठीक है, नहीं If there is a number A which is of the form 2n plus 13 and another number B which is of the form n plus 7, then what will be their HCF? HCF. देखो बेटे, अगर नहीं पता चलता डायरेक्टली, आप कोई भी n की वैल्यू पुट करके देखो रैंडमली, हाँ रैंडमली आप n की वैल्यू पुट करो, ये आ जाएगा 1, पुट करें 15, ये कितना आ जाएगा 8, 15 एंड 8 दे आर 4 प्राइम, किसी टेबल में, एक टेबल में नहीं आते। 2 पुट करो, 2 टू 4, 4 प्लस 13 17, 17 प्लस 11 आर अगेन 4 प्राइम, किसी टेबल में नहीं आते। मतलब दिस इज द पैटर्न ऑफ द नंबर विच विल गिव यू द टू नंबर्स विच आर फोर प्राइम। दैट मींस जो किसी टेबल में इकट्ठे नहीं बैठे हुए और जो नंबर फोर प्राइम हो, किसी भी टेबल में इकट्ठे ना बैठे, वो किस टेबल में बैठते हैं इकट्ठे? वन के टेबल में। तो देर अच्छे फिर भी What will be the least number of planks if three pieces of timber? चलो कल करवाऊंगी। 2 o'clock your test is there, so to be appear in your test and do it honestly.